आज हम बात करेंगे वैज्ञानिक यंत्र एवं उपकरण की। तो सबसे पहला है ऑडियोमीटर। ऑडियोमीटर इस यंत्र द्वारा ध्वनि की तीव्रता का मापन किया जाता है। नेक्स्ट है एनीमोमीटर। एनीमोमीटर इसके द्वारा वायु की गति का मापन किया जाता है। नेक्स्ट है आमीटर। आमीटर से विद्युत धारा को मापा जाता है। नेक्स्ट है बैरोमीटर। बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब को मापने का यंत्र है। नेक्स्ट है क्रोनोमीटर। क्रोनोमीटर से जलयानों में सही समय का पता लगाया जाता है। नेक्स्ट है क्रेस्कोग्राफ। क्रेस्कोग्राफ पौधे की वृद्धि मापने का यंत्र है। नेक्स्ट है फैदोमीटर। समुद्र की गहराई मापने का यंत्र है। हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर द्रव्यों का अपेक्षित घनत्व ज्ञात करने का यंत्र है। हाइड्रोमीटर और हाइग्रोमीटर में हमेशा कन्फ्यूजन होता है, तो आपको ध्यान रखना है। हाइड्रोमीटर द्रव्यों का अपेक्षित घनत्व ज्ञात करने का यंत्र है एंड हाइग्रोमीटर वायुमंडल की आर्द्रता को मापने वाला यंत्र है। नेक्स्ट है लैक्टोमीटर। लैक्टोमीटर से दूध की शुद्धता का मापन किया जाता है। नेक्स्ट है मैनोमीटर। मैनोमीटर इससे गैसों का दाब ज्ञात किया जाता है। नेक्स्ट है पेरिस्कोप। पेरिस्कोप मुख्यतः पनडुब्बी में प्रयुक्त होता है। इसकी सहायता से समुद्र की सतह का आकलन किया जाता है। नेक्स्ट है पायरोमीटर। पायरोमीटर से उच्च ताप का मापन किया जाता है। नेक्स्ट है रेन गेज। रेन गेज वर्षा मापक का यंत्र है। नेक्स्ट है सिस्मोग्राफ और सिस्मोमीटर। सिस्मोग्राफ और सिस्मोमीटर से भूकंप की तीव्रता मापन का यंत्र है या इनसे मापा जाता है। नेक्स्ट है स्विग्मोमैनोमीटर यानी जिसे हम कहेंगे हिंदी में रक्त दाब मापी, जिसे रक्त दाब का मापन किया जाता है। नेक्स्ट है सोनार। सोनार से समुद्र के अंदर छिपे पदार्थों का पता लगाया जाता है। नेक्स्ट है ट्रांसफॉर्मर। ट्रांसफॉर्मर वोल्टेज को कम या अधिक किया जाता है। एंड सबसे लास्ट है गाइगर मल्लूर काउंटर। किसी रेडियो एक्टिव स्रोत से निकलने वाले विकिरण या रेडिएशन की गणना करने के लिए गाइगर मल्लूर काउंटर का उपयोग किया जाता है। सो थैंक यू वेरी मच गाइस। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों तक। चैनल को सब्सक्राइब करिए, उस बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप देख सके वीडियोस सबसे पहले। थैंक यू वेरी मच।